نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المتين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني من 40 النبوي رحمه الله تعالى، عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. أعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. آج ہم 40 نبوی کی حدیث نمبر 2، بہت خاص الخاص حدیث ہے، بہت اہم حدیث پاک ہے. اور ویسے تو حضور علیہ السلام کا ہر قول فعل تقریر اہم ہے، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ ذخیرہ حدیث میں کوئی ایک ایسی حدیث ہو جو دین کے مجموعی مزاج کو، یعنی صرف ایک حدیث اگر بہت اچھی طرح ایک جامع و معنی طریقے سے احاطہ کرتی ہو، سمجھا سکتی ہو، اور جس میں سے 10,000 مسائل انسان سمجھ سکتا ہو، تو یہ وہ حدیث ہے. اور یہ حدیث کتب حدیث میں محدثین کے ہاں حدیث جبرائیل کے نام سے مشہور ہے. اس کی ہزاروں شروح اور اس پر ہزاروں حاشیہ جات حواشی لکھے گئے. تو یہ حدیث بہت زیادہ کثرت سے درس و تدریس کا حصہ رہی ہے، اور اس پر پچھلے 1300-1400 سال میں لاکھوں لوگوں نے اس پر خطاب کیا ہوگا، اس پر قلم اٹھایا ہوگا، اتنی معروف حدیث ہے. اور اکثر حدیث کی کتب میں یہ حدیث پہلے باب میں کہیں پہلے یا دوسرے یا تیسرے نمبر پہ وارد ہو جاتی ہے. تو یہ مطلب وہ حدیث ہے جو لوگ حدیث سے، علم حدیث سے شغف رکھتے ہیں، وہ سب اس سے واقف ہیں، اور ہر کوئی اس کو خوب لطف لے کر اس کو پڑھتا ہے، سنتا ہے، اور اس پر
बयान करता है, या इससे जो निकात, जो मुस्तफाद होते हैं, उनको अपने कलबो जिगर में समोता है, अपनी जुबान पर लाते हुए बहुत लुत्फ और बहुत अल्लाह का शुक्र महसूस करते हैं। तो ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि भाई एक बार ऐसा हुआ, भाई नमा नहनु जुलूस इंद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात यौम, कहते हैं एक दिन ऐसा हुआ कि हम लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द जो है वो बैठे हुए थे, जैसा कि उमूमन बैठे रहते। तो एक दिन ऐसा हुआ कि इस दौरान इस्तला अलैना रजुलुन शदीदु बयादिस सियाब शदीदु सवारिश शाम, कि अचानक हमने देखा कि एक शख्स नमूदार हुआ और कोई अजनबी दिखता था, यानी हमारे लिए नामानूस शख्स था, के इंतहाई सफ़ेद रोशन उजला लिबास उसने पहना हुआ था, इंतहाई सफ़ेद, लगता मुसाफिर था क्योंकि हम उसको जानते नहीं थे, लेकिन लिबास उसका यानी बहुत ज़्यादा सफ़ेद, और सर के बाल और दाढ़ी के बाल जो हैं वो उसके इंतहाई सयाह, यानी कहीं से लग नहीं रहा था कि वो सफ़र करके आया, क्योंकि ये तो सहराई इलाके थे, तो अगर दूर से बंदा घोड़े पर या ऊँट पर सफ़र करके आया तो उसकी दाढ़ी पे, बालों में और लिबास पे मिट्टी के गर्द के जो गर्देरा होती, उसके आसार होते थे, यानी मालूम तो वो होता था कि यानी कि मुसाफिर है, मुकीम नहीं है, मकामी नहीं है, लेकिन इंतहाई उजला और पाक साफ लिबास, सफ़ेद इंतहाई कलर उसके कपड़ों का, और बाल भी उसके बिल्कुल स्याह, यानी बिल्कुल मिट्टी के गर्द के कोई आसार नहीं थे, ला यूरा अलैहि अथर सफर, कोई उस पर सफर का कोई असर ही नहीं नजर आ रहा, वला यारिफू मिन्ना अहद, और हम में से कोई उसको जानता भी नहीं था, यानी हम हैरान ये हैं कि हम में से भी कोई नहीं उसको जानता, यानी हम मुकीम भी नहीं है और अगर मुसाफिर है तो उस पर सफर का कोई निशान भी नहीं है, कोई आसार भी नहीं नजर आ रहे। हत्ता जलसा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि वो आया और हुजूर अलैहिस्सलाम के सामने करीब आकर आके बैठ गया, फ़असनद रुकबतही इला रुकबतही, यहाँ तक कि उसने अपने घुटने जो है वो हुज़ूर इस्लाम के घुटनों के बिल्कुल करीब ला के मिला दिए, और वदअ कफ़ैही अला फ़क़िदैही, ये अपनी जो हथेलियाँ हैं, कलाइयाँ, वो उसने हुज़ूर इस्लाम की रानों पर, या अपनी रानों पर, ये फ़क़िदैही की जो हु की ज़मीर है, मुहद्दिसीन ने कहा कि दोनों तरफ जा सकती है, हज़रत जिब्राइल यानी उस शख्स की तरफ, मुसाफिर की तरफ भी और हुज़ूर इस्लाम की तरफ भी, बहरहाल। और फिर उसने वकाल, फिर पूछा उसने, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अखबिरनी अनिल इस्लाम, हमें खबर दीजिए, हमें मुतला फरमाइए कि इस्लाम क्या है। फकाल फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल इस्लाम अन तशहद ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं इस्लाम ये है कि तू गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, वही जो हमारा कलमा तैयबा या कलमा शहादत जिसे हम कहते हैं, वो फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम। आगे फरमाया, इस्लाम ये है कि कलमा शहादत, यानी तू गवाही दे इन दो बातों की, फिर उसके बाद व तुकीम अस्सलात, और ये कि तू नमाज कायम करे, व तूती अज़्ज़कात, और ये कि ज़कात का फरीज़ा वक्त पर अंजाम दे, व तसूम रमज़ान, और रमज़ान का महीना आ जाए तो रोज़े रखे, व तहज्जुल बैता इन इस्तता इलैहि सबीला, अगर तू हज के तक पहुंचने की रास्ते की माली और बदनी इस्तेआत रखता हो तो तू अल्लाह के घर का हज करे। कौला सदकता, तो उस जबरील उस मुसाफिर ने तस्दीक की और कहा कि बिल्कुल सही कहा आपने, आजिब ना लहू यस अलहू यस सद्दिकहू, तो हज़रत उमर फरमा रहे हैं कि हम बड़े हैरान हुए उस पर कि भाई पूछता भी है, और पूछने के बाद बजाय ये कि वो इस बात को इस तरह से रिसीव करे जैसे वो पहली दफ़ा सुन रहा है, वो उसकी तस्दीक इस तरह कर रहा है जैसे वो पहले से उसको जानता है, हम बड़े हैरान हुए कि ये बात ये क्या कि वो अगर इस बात को पहले से जानता है जैसा कि वो तस्दीक करके बतला रहा है तो फिर पूछ क्यों रहा है। इसका जवाब आपको आखिर में मिलेगा हदीस के। अच्छा, फिर उसने पूछा, कौल अखबिर नहीं यानी लिमान, उसने कहा अच्छा अब हुजूर अलैहिस्सलाम अब हमें ये बताइए कि ईमान क्या है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कौल अन तुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही, ईमान ये फरमाया कि ये है कि तू ईमान लाए अल्लाह पर और उसके तमाम फरिश्तों पर, कुतुबी और उसके तमाम किताबों पर, और रसूलिही, ये असल में चूंकि जमा जब मुजाफ होती है ना किसी की तरफ तो वो उससे मुराद तमाम होता है, तो वह रसूल, इसलिए मैं तमाम का तर्जुमा कर रहा हूँ, बाज़ जगह जो मैं तर्जुमे में इजाफी कोई अल्फाज लगा रहा हूँ तो वो कोई उसकी नहवी या लुगवी कोई वजह होती है,
हम उसमें तफसीलात में गहराई में नहीं जा रहे, हम बस चाह रहे हैं कि आम आदमी भी इस बात को समझे। सिर्फ उलमा और तलबा के लिए नहीं है दुरूस हमारे, ये आम आदमी के लिए बतौर खास प्राइमरीली प्रिडोमिनेटली आम आदमी के लिए, और उसके बाद फिर इंशाल्लाह जैसे जैसे वल्यौम आखिर और क्यामत के दिन पर, और तो मिन अबिल कदर खैरी और शरी, और ये कि अच्छी बुरी तकदीर जो है वो अल्लाह की तरफ से होती है, इस पर ईमान रखे। कौल सदकता, उसने फिर तस्दीक की। फिर उसने पूछा, अब तीसरा सवाल उसने पूछा, पहले उसने पूछा इस्लाम क्या है, उसके जवाब में वो पांच जो अरकान है इस्लाम के वो हुजूर इस्लाम ने इरशाद फरमा दिए। फिर उसने पूछा ईमान क्या है, उसके जवाब में हुजूर इस्लाम ने वो फरमा दिया जो ईमान है मुजमल जिसे हम कहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो है बल्कि ईमान है बहरहाल ईमान, अच्छा फिर जो है उसने तस्दीक, फिर उसने तीसरा सवाल पूछा कौल अफ अखबिरनी अनिल एहसान। अब एक तीसरी बात पूछा, या रसूल अब हमें बतलाइए कि एहसान क्या है। कौल तो हुजूर इस्लाम ने जवाब दिया अंत अबूद अल्लाह के अन्न का, तो मैं एहसान यह है कि तू अल्लाह की इबादत इस तरह करे गोया कि तू उसको देख रहा है। फ़इल्लम तकुन तराहू, और अगर तुझसे ये ना हो सके कि तू उसको देख रहा है, फ़इन्नहु यराक, तो वो तो बहरहाल तुझे देखता ही है ना, तो ये तो तुझे यानी कि इस तरह तू उसकी इबादत करे तो इस तरह करे कि तू उसको देख रहा है, अगर ऐसा ना हो सके तो कम से कम ये हो तुझे ये ईमान हो कि फिर वो तुझे देख रहा है। अच्छा फिर उसने अगला चौथा सवाल कौल है अखबिरनी अनिस, अच्छा सरकार हमें बताइए कि क्यामत कब आएगी। कौल अमल मसूल अनहा बिआला मिन अस्साए, फरमाया कि जिससे सवाल पूछा जा रहा है वो भी उतना ही जानता है जो सवाल पूछने वाला जितना जानता है। अच्छा उसने भांप लिया कि हुजूर अलैहिस्सलाम क़यामत के बारे में कोई बात, कोई कतई बात, यकीनी बात अल्लाह ताला के राजों में से है उसको आप नहीं इरशाद फरमाना चाहते, हिकमत है एक मजमा आम में नहीं फरमाना चाहते, तो इनकार भी नहीं किया कि मैं नहीं जानता हूँ, और बताया भी नहीं कि भाई ये है, पहले सब सवालों में चारों सवालों में तो बता दिया तीनों सवालों में, अब यहाँ एक यानी इस तरह का एक जवाब कि भाई जितना वो भी उतना ही वाकिफ है जिससे सवाल पूछा जा रहा है जितना कि साहिल सवाल पूछने वाला जितना वाकिफ। अच्छा फिर उसने पूछा उस मुसाफिर ने कौला अखबिरनी अन अमारात, अच्छा तो अगर आप उसके वक्त का नहीं बताते कि वो वक्त कब यानी वो कब आएगी, हमें कम से कम उसकी निशानियां ही बता दीजिए अमारात या, तो फिर हुजूर अस्सलाम ने उसकी निशानी हमारा बता दी। अब यहाँ से उन लोगों का भी जो है रद्द होता है जो कहते हैं कि इस बारे में हुजूर अस्सलाम को कोई भी इल्म नहीं दिया गया, जितनी क़यामत की निशानियाँ जितना गैब हैं उतना ही क़यामत का वक्त भी गैब है। हुजूर अलैहिस्सलाम की हिकमत यह है कि एक चीज़ का इल्म या इतला दे दी जाए और दूसरी की ना दी जाए, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने तसर्रुफ़ फरमाया अल्लाह के फजल करम से और अल्लाह की इजाज़त से तमाम निशानियाँ बता दी, हालांकि कुरान शरीफ में कहीं भी निशानियाँ नहीं हैं। तो यहाँ से हदीस का हुज्जियत हदीस का भी इस बात होता है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की तालीमात को अगर निकाल लें तो हमारा दीन उसकी सारी इमारत धड़ाम से गिर जाती है, और यहाँ से ये भी होता है कि हुजूर अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अलावा एक और भी वही उतारी, जो आप फरमाते हैं सुनन अबी दाऊद की हदीस है कि अला इन्नी ऊतीतुल कुरान व मिसलहू माअ, कि मुझे कुरान दिया गया, आगाह हो जाओ कि मुझे कुरान दिया गया और कुरान ही की मिसल एक और वही की एक किस्म भी, तो उसको मुहद्दिसीन ने उलमा ने फुकहा ने फरमाया कि एक वही है जली है यानी कुरान, और एक वही है खफी है यानी कि हदीस या सुन्नत, या एक वही है मतलूब है यानी जिसकी इबादत की तरह तलावत की जाती है नमाज में, और एक वही है गैर मतलूब यानी कि हदीस और सुन्नत। बहरहाल तो आप फरमाते हैं अब क़यामत की निशानियाँ आप बतला रहे हैं जो जाहिर है कि गैबी खबरों में से, लेकिन नबी तो होता ही वो है ना, नबी तो कहते ही उसको है, नबा उनसे निकला है कि जो खबरें दे वो जो आम इंसान अपने मुशाहदे साइंस अकल और तजर्बे और इन चीज़ों से हवास से विजदान से ना पा सके, यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में जिसे गैब कहते हैं जो उसके लिए गैब होता है
ये एक रिलेटिव टर्म है, किसी के लिए कुछ गायब है, किसी के लिए कुछ गायब है, किसी के लिए कुछ मुशाहिदा है, किसी के लिए कुछ गायब है, एक के लिए जो गायब है वो दूसरे के लिए मुशाहिदा है, बहरहाल, और जो सबके लिए गायब है वो अम्बिया के लिए मुशाहिदा है, और जो सब अम्बिया के लिए गायब है वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुशाहिदा है, ठीक है, और सरकार दो आलम से तो किसी शायर ने कहा कि ना खुदा ही छुपा तुमसे करोड़ों दुरूद, और कोई गैब क्या नेहा हो तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम, और आपको तो सही तो खुदा ने अपने आप को नहीं छुपाया तो फिर कायनात में क्या बचता है। फरमाया वो अल्लम का मालम तक कुरान शरीफ ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो जो कुछ आप नहीं जानते थे वो सब कुछ अल्लाह ने आपको बतला दिया। बहरहाल इस पर हदीसें हैं, बहुत कुछ हैं, तफसील में हम नहीं जाते। तो यहाँ पे कयामत की सारी निशानियाँ हुजूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, इल्म था तो बतला रहे हैं, इल्म है तो बतला रहे हैं, इल्म आगे भी दे रहे हैं, ना सिर्फ ये कि जानते हैं बल्कि आगे दूसरों को भी हम बता रहे हैं, और आज हम भी जान रहे हैं, हम तक भी वो बात इत्तला पहुँच रही है। तो फरमाया अंतलिदल अमत रब्बता, कयामत की निशानियाँ पूछते हो तो सुन लो, पहली निशानी तो ये है कि लौंडी अपनी मालिकन जनेगी, यानी औलाद बड़ी नाहिंजार या नाफरमान किस्म की पैदा होगी, यानी माओं के पेटों से ऐसी औरतें बरामद होंगी जो अपनी माओं की सरदार या उनकी हुक्म चलाने वाली होंगी। उफ, अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, अल्लाह ताला अपने पनाह में रखे। फिर फरमाया वो अंतरल हुफात अल औरात अल आलत रिया अशाई यतत्वावलून फिल बुनियान, और तुम देखोगे हुफात यानी नंगे पांव लोग, औरात यानी नंगे बदन लोग, वो लोग जिनको कपड़े पहनने की तमीज़ नहीं है, जिनको कपड़े के भी लायक नहीं होंगे, जूतों के भी लायक ना होंगे, अपनी काबिलियत और अपनी दयानत ईमानदारी टैलेंट और अक्ल और उसके हिसाब से अल आला, और ये कि यानी कि बिल्कुल यानी कि फकीर यानी कि मंगते, अरे या शाह यानी बकरियां चराने वाले, ये तताउलू नफिल बुनियान, तताउल ये तताउलू ये जो है बाप तफाल है, तफाल बाप मफाल से, कि एक दूसरे पर मुकाबले का इसमें मफहूम होता है कि एक दूसरे पर बढ़ चढ़ के जो है ना वो बिल्डिंगें बनाने में जो है वो रियल इस्टेट और प्रॉपर्टी खरीदने में जो है इसे पर सबकत लेके जाने की और इस पर फख्र करने की कोशिश करेंगे, मैंने इतनी बिल्डिंगें ले ली, इतनी इतनी बिल्डिंग ली, मैंने इतने मकान बना लिए, इतने आज हम देख रहे हैं सम्मन फला का। फिर वो शख्स चला गया। अब हजरत उमर ये फरमा रहे हैं यहाँ पे हदीस रसूल हजूर इस्लाम का कॉल ख़त्म हुआ, ये तत्वावलू नफिल बुनियान पर जो हजूर इस्लाम ने जवाब दिया हजरत जबरील को, ख़त्म हुआ। अब हजरत उमर फरमा रहे हैं सम्मन तो लगा, फिर वो शख्स वो मुसाफिर चला गया, अलविस तो मलियन, और मैं आप से सवाल पूछना चाहता था लेकिन मैं कुछ देर तक रुका रहा, अदब की वजह से खामोश रहा, नहीं पूछा, यानी हैरत और इस्तेजाब में काफ़ी देर तक खोया रहा, ये अदब है कि आपके जहन में 10,000 सवाल हों, सवालात इश्कालात आपके अंदर अंगड़ाइयाँ ले रहे हों, लेकिन जब आप अपने शेख के हुजूर अपने मुर्शिद के हुजूर हों, और जब सहाबा किराम जो हुजूर इस्लाम के होते थे, तो अदब यह है कि खामोश रहें जब तक कि हुजूर खुद आपकी तरफ मुतवज्जा होकर कोई सवाल आपसे न पूछें या आपको सवाल करने की इजाज़त आप खुद ना दे दें तब तक खामोशी। तो यहाँ हजरत उमर फरमा रहे हैं फलबीस तुमलिन कि मैं काफ़ी देर तक खामोश रहा, सुम्मा कॉल, यानी फिर हुजूर ने मुझसे पूछा, वाह या उमर है उमर अतदरी मन साहिल, क्या तू जानता है ये सवाल पूछने वाला शख्स कौन था? कुल तो अब वो कोई अंदाज़ा भी लगा सकते थे लेकिन नहीं, उन्होंने क्या कहा, सहाबा कराम का हमेशा ये जवाब, आप जब भी जितनी भी अहादीस से किताब उठा लें, जब हुजूर इस्लाम ने सहाबा कराम से कोई सवाल पूछा तो आगे से यही जवाब। तो हजरत उमर कहते हैं मैंने कहा अल्लाह व रसूल हुआ, अल्लाह और उसके रसूल जानते, कभी भी सहाबा कराम ने ये नहीं कहा कि जी अपना अगर किसी शय का इल्म था भी तो कभी अपना इल्म जाहिर नहीं किया, हुजूर इस्लाम के सामने ला इल्म जाहिर किया, और हमेशा कभी भी ये नहीं कहा कि अल्लाह जानता है आप अल्लाह से पूछ के बताएं वही का इंतजार करें, नहीं, उनका सहाबा कराम का ईमान या अकीदा यकीन ये था कि हुजूर अलैहिस्सलाम जो हमसे पूछ रहे हैं वो जानते हैं, और अल्लाह ने उनको इल्म कसीर इल्म वसी और इल्म बलीग और इल्म मुहीत अता फरमाया। तो फरमाते अल्लाह व रसूल हुआ आलम, और आलम कहते हैं बहुत ज़्यादा जानने वाला, तो अल्लाह और उसके रसूल को हमेशा एक साथ जिक्र करते हुए सहाबा कराम। तो फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कौल फ़इन्नहु जिब्रील, कि कोई शक नहीं है कि ये शख्स जिब्रील था, अताकुम तुम्हारे पास आया था, युअल्लिमुकुम दीनकुम ताकि तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाए,
यानी इस तरह, यानी कि तो अब जिब्रील को कौन पहचान सकता है जिसे गायब का इल्म ना हो, उसे क्या पता ये जिब्रील था या मुसाफिर था। ये अकल करनी चाहिए और शर्म करनी चाहिए। आजकल लोग बहुत ऐसी इधर उधर की बातें करते हैं, तो ये इस हदीस की शरह में तो बहुत दिल कर रहा है बहुत कुछ बयान करने को, लेकिन मेरे ख्याल में जब तर्जमा हो गया तो इसी पर इक्तफा करते हैं। इंशाल्लाह फिर किसी मौके पर फिर इस हदीस पर, अभी मगरिब की अजान का वक्त हो जाता है, तो इंशाल्लाह फिर किसी मौके पर इस पर बात करें। अल्लाह ताला हमारी इस हाज़िरी को कबूल फरमाए, हमें हदीस का कुरान मजीद का बेहतर फहम अता फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आ जा।